कितने इस्लामिक शासकों ने हमारे भारत पे आक्रमण किया, हमारे यहाँ से लूटपाट की, अंग्रेज तक हमारे देश में आके हमारे देश व्यापार करने आए, हमारे देश में राज किया। कुछ तो बात रहेगी ना हमारे भारत में। कितने सारे इस्लामिक शासक हमारे देश में आए, हमारे देश में कब्जा करना चाहते थे, हमारे देश का धन दौलत लूटना चाहते थे। साले गरीब रहे होंगे तभी तो हमारे देश में आए ना। ये तो उधर अफगानिस्तान के आगे ईरान, इराक, इतने दूर दूर के शासक फिर हमारे भारत में क्यों है? कुछ तो बात रहेगी हमारे भारत में। ऐसी सोने की चिड़िया थोड़ी कहते थे हमारे भारत को। हाँ, ये तो मैं आज से सिर्फ 1500 साल पहले का इतिहास बता रहा हूँ, जिस समय इस्लामिक शासक लोग हमारे देश में आए। कुछ तो बात रहेगी ना भारत में।